Hello students, welcome to my YouTube channel. Today we are going to start the poem To a Skylark written by Percy Bysshe Shelley. This poem is one of the most remarkable lyrics of Shelley. It was composed in the year 1820. This poem is representative of Shelley's thought and style in his major poetry. Mrs. Shelley wrote about this ode as follows. In the spring, we spent a week or two at Leghorn, borrowing the house of some friends who were absent on a journey to England. It was on a beautiful summer evening, while wandering among the lanes whose metal has but the bars of the fireflies, that we heard the caroling of the skylark, which inspired one of the most beautiful of Shelley's poems. प्रस्तुत कविता शैली के रिमार्केबल लिरिक्स में से बहुत अच्छे उत्कृष्ट लिरिक्स में से एक लिरिक है और यह 1820 में लिखी गई थी। मिसेस शैली ने इस ओड के बारे में लिखा है कि बसंत ऋतु में हमने 1 या 2 सप्ताह लेघॉर्न में व्यतीत किए और उन मित्रों के घरों में रहे जो वहां पर नहीं थे और इंग्लैंड यात्रा पर आए हुए थे। एक बार गर्मी के दिनों में संध्या के समय घूमते हुए हमने स्काईलार्क पक्षी का संगीत सुना, जिसने शैली की सर्वाधिक सुंदर कविताओं में से एक कविता को प्रेरणा प्रदान की। नाउ सो स्टूडेंट्स, वी सी टेक्स्ट। Hail to thee, blithe spirit, but thou never wert, that from heaven or near it purest thy full heart in profuse strains of unpremeditated art. प्रस्तुत कविता में कवि स्काईलार्क पक्षी का स्वागत करता है और उसे ब्लिथ स्पिरिट आनंदमयी आत्मा कहकर पुकारता है। कवि स्काईलार्क पक्षी को आनंदमय आत्मा कहकर के उसका स्वागत करता है। वह उसे आनंदमय आत्मा इसलिए कहता है क्योंकि यह पक्षी ईश्वरीय या आकाशीय अधिक है और पृथ्वी से संबंधित कम है। That from heaven or near it purest thy full heart in profuse strains of unpremeditated art. बहुत अधिक ऊंचाई पर उड़ते हुए यह पक्षी ऐसे गाने गाता है जो उसके हृदय की तीव्र भावनाओं को स्पष्ट करते हैं तथा उसके हृदय की पूर्णता तथा सहजता के भावों उसके हृदय को पूर्णता और सहजता के भावों से भर देते हैं। Higher still and higher from the earth thou springest, like a cloud of fire, the blue deep thou wingest, and singing still dost soar and soaring ever singest. Higher still and higher, जिस समय से यह स्काईलार्क पक्षी अपनी उड़ान प्रारंभ करता है वह फ्रॉम द अर्थ thou springest like a cloud of fire, जिस समय से ये स्काईलार्क पक्षी अपनी उड़ान प्रारंभ करता है वह आग के गोले से टूटे हुए एक टुकड़े के समान उड़ता हुआ अधिक से अधिक ऊंचे चलता चला जाता है। यह एक ऐसे बादल के समान लगता है जो ऊंचा उठता जाता है और अंत में अदृश्य हो जाता है। The blue deep thou wingest and singing still dost soar and soaring ever singest. और जब यह ऊपर उठता जाता है तो यह निरंतर गाना गाता जाता है। In the golden lightning of the sunken sun, over which clouds are brightening, thou dost float and run, like an unbounded joy whose race is just begun. इन द गोल्डन लाइटनिंग ऑफ द शंकन सन, आकाश के जिस भाग में सूर्योदय होना होता है वहाँ प्राय बादल एकत्र हो जाते हैं और जैसे जैसे सूर्य चमकता है बादल अधिक चमकते जाते हैं।
over which clouds are brightening, thou dost float and run like an unbounded joy whose race is just begun. प्रातःकाल के समय जल्दी ही जब पूर्वीय क्षितिज सूर्योदय के चमकदार रंगों से चमकता है, उस समय स्काइलार पक्षी आनंद में आत्मा के समान ऊपर उड़ता है तथा हल्के हल्के उड़ने लगता है। यह ऐसा लगता है मानो यह आनंद में आत्मा इस पृथ्वी के भार से स्वतंत्र होकर अपने स्वर्गीय जीवन में प्रवेश कर रही हो। द पेल पर्पल even melts around thy flight like a star of heaven in the broad daylight. Thou art unseen, but yet I hear thy shrill delight. कवि स्काइलार पक्षी को संबोधित करते हुए कहता है कि द पेल पर्पल इवन मेल्स अराउंड दाई फ्लाइट, संध्या काल की हल्की रोशनी चारों ओर फैली हुई है और जिस प्रकार लाइक ए स्टार ऑफ हेवन इन द ब्रॉड डे लाइट, जिस प्रकार दिन की रोशनी में तारे दिखाई नहीं देते हैं यद्यपि आकाश में होते तो वो हैं, उसी प्रकार दिन की तीव्र चमक में पक्षी दिखाई नहीं देता यद्यपि उसका आनंदपूर्ण गाना स्पष्ट सुनाई देता है। ओके, नेक्स्ट स्टैंजा नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।